पिन स्टार्टर से निकाला था, इसे भी खोल दिया। हमने ये चेला बंद कर दिया। फ्रेंड्स ये देखिए हमारा हो चुका है। रेड वाला वायर लगा दिया फ्रेंड्स, ये देखो। क्या हुआ फ्रेंड्स, ये वाइट वाला वायर दिख रहा है, वाइट वाला वायर इसका प्लस है, वाइट वायर दिख रहा है फ्रेंड्स, वाइट वायर को छोड़ के ये वाला ओके फ्रेंड्स। ये रेड वायर को साइड में रखते हैं, रेड वायर को हम रेड वायर को हम मतलब ऊपर जाके एकदम घुमा सकते हैं। रेड वायर को हम घुमाएंगे, ये हमारा सेटिंग हो गया फ्रेंड्स। ये देखिए ये सेटिंग हो गया। ये हमारा सेटिंग सेट हो गया। तो मैं वायर जो है मैंने सोल्डरिंग करके रखा था पहले से। ये वायर देखिए, रेड वाला वायर जो है हमारा ब्लैक में जाएगा, और ये वाइट वाला वायर जो है, वाइट वाला वायर बैटरी में जाएगा, बैटरी वाला। और ये जो प्लस वाला वायर प्लस रहेगा हमारा, प्लस प्लस वाला है बजर का, प्लस में जाएगा, रेड में जाएगा। ये हमारा सर्किट हो गया रेडी। हम आपको इसको चालू करके बताते हैं, सर्किट को ट्राई करते हैं फ्रेंड्स, और बचता है कि नहीं बचता है। आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये चालू हो गया है हमारा। ये हमारा फायर अलार्म चालू हो गया फ्रेंड्स, आप सुन सकते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, अब हमारा फायर अलार्म स्टार्ट है। ये हमारा बंद हो गया। ओके फ्रेंड्स, अब ये जब तक गरम गरम रहेगा फ्रेंड्स तब ये चलेगा, ठंडा हो जाएगा तो ऑटोमेटिक बंद हो जाएगा। आपको एक और बार फिर ट्राई करके दिखाता हूँ फायर अलार्म चालू है कि बंद है। फ्रेंड्स ये देखिए, मैंने आग लगाया इधर, इसमें आग लगा दिया मैंने, ये चालू हो गया फ्रेंड्स। फायर अलार्म एकदम अच्छे से वर्क कर रहा है, आप आवाज़ सुन सकते हैं इसका। फायर अलार्म एकदम परफेक्ट वर्क कर रहा है। फ्रेंड्स वीडियो देखने के लिए थैंक यू। वीडियो सब लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें, शेयर करें। वीडियो देखने के लिए थैंक यू फ्रेंड्स।